असलकम व बरकातहू आज का हमारा टॉपिक है कि मर्ज़ क्या है और मरीज़ क्या है अब मर्ज़ और मरीज़ का ये जो ताल्लुक़ है ये फ़र्क है होम्योपैथिक तरीका इलाज करवाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपको इस बात का इल्म होना चाहिए कि मर्ज़ क्या है और मरीज़ क्या है और इस बात का भी आपको इल्म होना चाहिए कि होम्योपैथिक मर्ज का इलाज कर रही है या मरीज़ का इलाज कर रही है आज हम इस टॉपिक पे आगे जाने से पहले आप सब दोस्तों से दरख्वास्त है कि जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें बेल आइकॉन को क्लिक करें ताकि मेरी तमाम आने वाली वीडियो आप बर वक्त देख सकें चले चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ मर्ज क्या है मर्ज एक ऐसा लफ्ज है जो शायद ही कोई इंसान हो जिसे मालूम ना हो मर्ज क्या है मर्ज बुखार भी हो सकता है मर्ज सर दर्द भी हो सकता है अब होम्योपैथिक जो तरीका इलाज है वो मर्ज का इलाज नहीं कर रही मरीज का इलाज कर रही है और ये बात अगर आपको समझ आ जाए तो आप होम्योपैथिक तरीका इलाज से बहुत जल्द शफायाब हो सकते हैं इसमें आपको बताएं कि एक होम्योपैथिक की ममूली दवाई अगर मरीज़ की अलामात के साथ मैच कर जाती है तो मरीज़ मर्ज़ बेशक जितना मर्ज़ी बड़ा हो तो वो बहुत जल्दी उसे जो है शफायाबी की तरफ ले जाती है मर्ज जो है का सरदर्द है। फर्ज सर सर दर्द दर्द पेशेंट्स को हो रहा है अब मरीज क्या है जिसका इलाज होम्योपैथिक कर रही है होम्योपैथिक को आपकी सर दर्द से गर्द नहीं है उस सर दर्द में जो आपके अंदर अलामत पैदा हो रही हैं उसका इलाज हो रहा है मसलन के सर दर्द बहुत शदीद आई आंगन फानन आ गई उसमें आपको प्यास बहुत ज़्यादा लग रही थी और आपकी ख्वाहिश थी कि आप ठंडा पानी इस्तेमाल करें अब ये अलामत हैं अगर ये अलामत सर दर्द के मरीज में हो सकती हैं किसी भी मर्ज में हो सकती है हार्ट तक के खतरनाक मर्ज में भी अगर ये अलामात होती हैं तो होम्योपैथिक दवाई इस अमत के मुताबिक अगर दी जाए तो अलामात की रोशनी में आप सेहत याब होते हैं ये बात आपने जहन नशीन करनी है कि होम्योपैथिक तरीका इलाज के अलावा सारे तरीका इलाज मर्ज का इलाज कर रहे हैं और होम्योपैथिक जो है वो मरीज का इलाज कर रही है मरीज का इलाज क्या है मरीज जो महसूस कर रहा है जो अलामत उसके अंदर पैदा हो रही हैं और वो तमाम अलामत को मद्देनजर रख कर ही जो है वो अद्वियात जो है वो तजवीज़ की जाती हैं और बात अ बिलमिसल होने की वजह से यानी कि जो अलामत मरीज में है वही अला के साथ हंड्रेड परसेंट मैच कर रही हैं मर्स एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकता है दवाई अपना काम हंड्रेड परसेंट करेगी और अगर अलामत मैच नहीं कर रहे तो आप होम्योपैथिक की अदवात जितना मर्जी दे के देख लें खा के देख लें या डॉक्टर है तो देख लें उसमें जो है वो ना फ़ायदा ना नुकसान वो साइलेंटली जो है वो बिल्कुल आपको पता नहीं चलेगा कि इसका मुझे कुछ फ़ायदा भी हुआ है कि नुकसान हुआ है या कुछ भी नहीं हुआ लिहाजा ये बात जहर नशीन का लें इस पर हम आपको मर्ज़ जो है वो हर मरीज़ को याद है अमत हम इन शाह आपके साथ वक्ता फवता मुख्त मुमकिन एक्सेप्टेसन यानी कि करीब तारात जो उस मर्ज़ में पैदा हो सकती हैं अब वो मर्ज़ एक है हमारे पास सौ मरीज हैं सौ मरीज़ की अलात उस मर्ज़ में मुख्तफ हैं तो अद्वियात मुख्तलफ दी जाएँगी जो हमारा जो असल बात आप तक कन्वे करने का यानी कि आप तक पहुंचाने का जो हमारा मकसद था वो ये था कि होम्योपैथिक जो है वो मरीज़ का इलाज कर रही है और मरीज़ का इलाज करने की वजह से इसका दायरा असर बहुत वसी होता है और ये दवाई जो है मरीज़ को मुकम्मल तौर पर सेहत याबी की तरफ ले जाती है इंशाल्लाह हम इस टॉपिक को आगे लेके चलेंगे वीडियो लंबी हो गई है इसलिए अब तक के लिए आप मुझे इजाज़त दें इंशाल्लाह किसी नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ हम मज़ीद टॉपिक इस टाइप के जो होम्योपैथिक के समझने के लिए हैं सबसे पहले तो आपको होम्योपैथिक समझनी है कि होम्योपैथिक कर क्या रही है हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में एग्रीवेशन पे बात करेंगे और एग्रीवेशन भी हम आपको बताएंगे क्या है तो इसके हवाले से जो है वो इन शख्त हमारे क्लिप्स आते रहेंगे अब तक के लिए इजाज़त दें इनशाला नेक्स्ट वीडियो में आपको एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे